सभी दोस्तों के सरसंद मनुष्य नमस्कार। देखिए साथियों, आज जड़ी बूटी को ज्ञान को आगे बढ़ाते हुए मैं आज आपको एक एक ही खांसी की दवा बता रहा हूँ। एक ऐसी खांसी की दवा बता रहा हूँ जो आपके शरीर के लिए बहुत ही लाभदायक सिद्ध होगी। देखिए दोस्तों, नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और आगे से आगे शेयर कीजिए। देखिए दोस्तों, आज अपन लेते हैं एक बहुत ही बढ़िया शीशी जिसको ग्रिली ग्रिलिटक्स DX, ये शीशी। इस शीशी को आप लेंगे तो आपकी कैसी भी खांसी हो, आपकी सूखी खांसी, आपकी कफ नहीं उठ रहा है तो आपका कफ जैसे उठेगा और आपकी खांसी में तुरंत प्रभाव होगा। इस शीशी को एक एक ढक्कन सुबह शाम लेना है और लेने के आधे घंटा बाद तक किसी भी प्रकार को आपको पानी नहीं पीना है। यदि पानी पिएंगे तो आप कि ये फायदा कम करेगी। कैसी भी खांसी हो, छोटे बच्चों को आधा ढक्कन और बड़ों को एक ढक्कन सुबह शाम खाली पेट और खाना खाने के बाद भी दे सकते हो। पानी बिल्कुल मत पीना। ये सर्दी का मौसम चल रहा है और कई साधन नहीं है, तो आप मेडिकल की दुकान पर जाके और डॉक्टर की राय से ये एक लिट्रेक्स शीशी है, इसको आप लेके आएंगे तो आपकी खांसी के अंदर बहुत ही लाभदायक नमूने जैसी बीमारी को तोड़ देती है हल्का। और ज़्यादा गड़बड़ हो तो किसी डॉक्टर वैद्य से संपर्क कीजिए। जय हिंद, जय भारत, जय औषधि।